ਯਾਰ ਇਹ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਖਾ ਲਓ ਉਹ ਤਾਂ ਆਓ ਬਣਾ पानी लगे पानी लगे पानी लगे देख डूब गया कोई भी ना करना यार सीधा करके हर बोलते हैं लाओगे फिर गलत है ऐसे बैठ जा आ गया मारो जाओ लगा kita nanti lihat risau jarang bikin musik udah yang tentang lagu mereka lah jadi kayak pasti orang yang lebih tapi jauh itu kan udah jadi banyak jauh kan orang itu अच्छा उसके सामने एक और पूरा बड़ा इवेंट है उसको बुलाना पड़ा होगा हवा ये फर्क है तो बोला होता है उसको बुलाना पड़ा होगा चलो मेरा किसी के पास दिमाग को लगे आज अभी नहीं कहा आज आगे भाई कोई ना बोला होगा अच्छा मतलब सामने चेक करना आगे नहीं है